विक्ट्री एट सी, उसका हिस्ट्री मेरे भैया कुछ बोलने चाहते हैं और आप सुनिए। भैया बोलो। विक्ट्री एट सी जो स्मारक है यहाँ पे, वो इंडिया का जो पाकिस्तान के ऊपर 1971 वार में विजय हुआ था उसको कॉमेमोरेट करने के लिए ये बनाया गया है। बेसिकली क्या हुआ था, विशाखापट्टनम में जब यहाँ पे PNS गाजी करके नावल शिप था, सबमरीन था मरिंदा पाकिस्तान का, वो एक्चुअली इंडिया का जो नेवल ब्लॉकेड था बांग्लादेश को बाय INS विक्रांत, जो कि एक एयरक्राफ्ट कैरियर था, उसको हटाने के लिए पाकिस्तान ने PNS गाजी को रवाना किया था। तो PNS गाजी का वो मिशन था कि INS विक्रांत जो एयरक्राफ्ट कैरियर है, जो कि ब्लॉक किया है सप्लाई चेन ऑफ पाकिस्तान, उसको हटाने के लिए, ठीक है। तो वो जब जा रहा था इसी रूट में, इंडिया ने उस पर्टिकुलर मैसेज को डिक्रिप्ट करके उसको समझा कि ये ऐसे मिशन में जा रहा है PNS गाजी। तो यहाँ पे INS राजपूत करके जो नावल शिप था, वो PNS गाजी को संक किया था, ये विशाखापट्टनम का सीन है। तो उसको याद में रखते हुए इसको किया था, क्योंकि INS विक्रांत ही था इंडिया का जो नेवल सुपेरियोरिटी दिखाने के लिए 1971 वार में, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान वार में। तो इसी का स्मारक में उसको बनाया गया है। थैंक यू भैया। आप देख रहे हैं पीछे बड़ा सा सबमरीन खड़ा हुआ है, और ये एक म्यूजियम है। अंदर आप जा सकते हैं और बाहर भी आप फ़ोटो उठा सकते हैं। और ये एक्चुअली जब इंडिया और पाकिस्तान का जो वार हुआ था, तब ये सबमरीन क्या किया था ना, पाकिस्तान का जो सबमरीन को गिरा दिया था, और इसलिए ये सबमरीन जब काम करना बंद हो गया, इसको यहाँ पर रख के यहाँ का जो म्यूजियम बना दिया है। और आप अंदर भी जा सकते हैं, यहाँ का म्यूजियम के अंदर जा सकते हैं। जो सबमरीन का जो मशीन है वहाँ पर आप देख पाओगे। और इसीलिए आपको देना पड़ेगा ओनली 50 रुपीज़ एडल्ट के लिए, और चिल्ड्रन के लिए 20 रुपीज़ आपको देना पड़ेगा। आप बाहर भी जाकर उसका फ़ोटो उठा सकते हैं। थैंक यू।